ये आपका टेबल फैन का वायरिंग डायग्राम दिया हुआ। जो पंखा मोटर है यानी कि टेबल फैन से तो निकलता था 3 वायर, यानी रनिंग स्टार्टिंग कॉमन, और उसको हम 3 स्पीड में चलाते हैं। तो इससे पहले जैसे हम लोग सीलिंग फैन लगाता है उसमें रेगुलेटर कैसे लगाते हैं, सिंगल रेगुलेटर, उसमें भी 3 स्पीड चलाते हैं। और इसमें हम क्या करेंगे, रेजिस्टेंस कॉइल के द्वारा 3 स्पीड में चालू करेंगे। रेजिस्टेंस कॉइल के द्वारा जो पहले वाला में आता था रेजिस्टेंस, यानी कि वायर बाउंड रेजिस्टेंस लगाया जाता था, उसी रेजिस्टेंस के द्वारा हम 3 स्पीड में चालू करेंगे। जो अब वाला हम टेबल फैन में आता है, इसे यहाँ पर मेन सप्लाई लिया गया है, जिसमें कॉमन रनिंग स्टार्टिंग जो सप्लाई आता है उसी को हम 3 स्पीड में कैसे चालू करेंगे कोई भी मोटर को। तो यहाँ देखिए, ये मोटर का 3 वायर हो गया। जो पहले जैसे मल्टीमीटर सब चेक करिएगा तो उसमें रनिंग स्टार्टिंग कॉमन चेक कर लेना है ना। तो इसमें देखिए एक मेरा का चीज जगह स्टार्टिंग, एक रनिंग, एक कॉमन। तो मल्टीमीटर से कैसे चेक किया जाता है ये आपको पिछला वीडियो में बतलाया हुआ है। अभी मेरा मेन पावर सप्लाई रहेगा, एक मेरा कंडेंसर हो गया, एक मेरा स्विच कंट्रोलर हो गया, उसी का मेरा रेजिस्टेंस ये हो गया जिसके द्वारा कंट्रोल करना हो। अब यहाँ से मेन सप्लाई लेंगे 220 वोल्टेज से, ठीक है। अब यहाँ से क्या करेंगे, एक सप्लाई, एक नेगेटिव या पॉजिटिव, कोई एक नेगेटिव या पॉजिटिव लेकर डायरेक्ट क्या करेंगे, रनिंग पॉइंट पर दे देंगे, यानी कि पंखा मोटर के रनिंग पॉइंट पर दे देंगे। और उसी के सिरा एक सिरा कैपेसिटर पर दे देंगे, और कैपेसिटर का आउटपुट हमेशा स्टार्टिंग पर जाएगा, ये आपको पहले से ही बतलाया गया है ना। अब दूसरा सप्लाई जो लेंगे, यानी कि रनिंग स्टार्टिंग जब क्लियर हो चुका है तो कॉमन पर जब सप्लाई जाएगा तो मेरा क्या चाहिए, चलना चालू हो जाएगा, स्टार्ट पकड़ लेगा। तो यहाँ से क्या करेंगे, फेज वायर लेंगे। फेज वायर कहाँ दे देंगे, डायरेक्टली यानी कि स्विच कंट्रोलर पे देंगे, जहाँ से हम लोग क्या करते हैं, ऑन ऑफ करते हैं, यानी कि ऑन ऑफ करेंगे और वहाँ से हाइलो मीडियम जो कंट्रोल करते हैं वहाँ पर दे देंगे। अब यहाँ पर जब हमको यानी कि स्टैंड पे टिपते हैं, जैसे एक ऑफ रह गया पहला बटन, दूसरा एक हाई मीडियम लो इस तरह से रहता है, दाबते हैं उस तरह से हाइलो मीडियम होता है। तो एक मिनट ऑफ हो गया और दूसरा दबाएंगे तो हाई पे, यानी हाई पे क्यों चलता है और मीडियम क्यों चलता है, लो क्यों चलता है, ये समझिए। जैसे हाई पे देते हैं हम, यानी कि एक बटन पर दबाएं तो डायरेक्ट है, जिस पर हाई चलता है उसमें इसी तरह कनेक्शन रहेगा, जिस पर अगर लो चलेगा उसमें इस तरह से कनेक्शन रहेगा। कैसे रहेगा वो बतलाते हैं। और एक टिप पे अनुपम पंखा हाई चल रहा, सबसे ज़्यादा स्पीड में चल रहा, तो इन मेन सप्लाई जो ये सप्लाई जो यहाँ पाया और यहाँ डायरेक्टली यहाँ आया, और यहाँ डायरेक्टली निकल के जो भी वोल्टेज है वो कॉमन पे चले, यानी जो भी वोल्टेज है मेरा डायरेक्टली आगे निकल के चल गया, कहीं पर वो वोल्टेज लॉस नहीं हुआ है ना, जिसके कारण से मेरा फुल वोल्टेज मिलने के कारण स्पीड चल रहा। अब दूसरा स्पीड जो है, अगर यही सप्लाई हम अगर मीडियम पर टिपते हैं तो यानी मेन सप्लाई जो यहाँ पाएगा मीडियम पे, और वो मेरा रेजिस्टेंस पाएगा, और रेजिस्टेंस होते हुए यहाँ से आउटपुट तब जाकर निकलेगा और कॉमन पे जाएगा। ये मेरा मीडियम क्यों चलेगा, तो मीडियम चलने का कारण है कि यहाँ पर जो ये जो सप्लाई यहाँ पाया और यहाँ से इतना दूर जो घूम रहा है, रेजिस्टेंस से कम होता है, इससे अगर घूम कर जाएगा तो रेजिस्टेंस क्या करता है, वोल्टेज को रोकने का काम करता है। जैसे यहाँ पर जो जैसे 220 वोल्ट यहाँ पर दिए, 220 वोल्ट प्रोपर है, 220 आपको कॉमन को मिल गया, फुल स्पीड चल रहा है। यहाँ पर अगर 220 वोल्ट इनपुट तो दिया है 220 वोल्ट, मगर आउटपुट में 200 वोल्ट ही निकलेगा, हो सकता है 180 वोल्ट ही निकले, यानी कि 220 से कम निकलेगा, वोल्टेज को कम करके निकालेगा। अब यहाँ से जो वोल्टेज दिए हैं ये वोल्टेज, अब यहाँ से आउटपुट मेरा जो यहाँ से फिर से आउटपुट वोल्टेज निकला, यहाँ से आया इतना दूर घूम करके फिर से इधर निकलेगा तो मेरा कम वोल्टेज निकलेगा, जिसके क्यों कि रेजिस्टेंस मेरा यहाँ पे कुछ वोल्टेज को रोक लेता है। ये मेरा क्या करते हैं, प्रतिरोध यानी रुकावट डालने का काम करता, प्रतिरोध करता परिपथ में, जिसके कारण से वोल्टेज कम मिलने के कारण मेरा पंखा का चाहिए होगा, स्लो स्पीड चलेगा। अब और यानी कि उसको पंखा की स्पीड कम करना है तो पूरा रेजिस्टेंस पर लोड डाल देंगे। अब ये मेन सप्लाई जो कहाँ देंगे, इस पे देंगे। अब यहाँ से मेरा क्या चाहिए, इसको दबाएंगे तो यहाँ सप्लाई इस पे आएगा, और इस पर पूरा घूमते हुए यहाँ से निकलेगा सप्लाई। अब यहाँ जब निकलेगा यानी कि अब इतना दूर रेजिस्टेंस, पहले इतना वोल्टेज रोक रहा था, अब पूरा पूरा रेजिस्टेंस यहाँ से लेके यहाँ तक पूरा पूरा वोल्टेज रोकेगा। तो यानी अभी जितने 220 वोल्ट दिए उसमें 180 वोल्ट यहाँ से निकल रहे थे, यहाँ पर दे रहे थे, तब क्या होगा 160 वोल्ट निकलेगा। इस तरह वोल्टेज यानी 160, 170, 180 इस तरह सबका अलग अलग वोल्टेज लिमिट रहता है, रेजिस्टेंस के ऊपर निर्भर करता है। इस अनुसार मेरा वोल्टेज निकलेगा, जिसके कारण से मेरा क्या चाहिए, पंखा मोटर हाई मीडियम चलता है, यानी रनिंग स्टार्टिंग कॉमन में एक आता है 3 स्पीड का वायर ही निकलता है। इसी में 3 स्पीड का वायर निकलता है, उसके अनुसार किस पे सप्लाई देना है, एक ही वायर को कभी इस पे कभी इस पे कभी इस पे इस तरह दिया जाता है। तो उसका अगला वीडियो में बतलाएंगे। एक जो अब जाता है रेगुलेटर, यानी कि अब जाता है रेगुलेटर, वो मेरा कैसे रहता है, इस तरह से, यानी मेन सप्लाई दी रनिंग पे और कैपेसिटर से आउटपुट ना स्टार्टिंग पे, यानी कि ये सप्लाई जगह डायरेक्ट आया, मेन सप्लाई जो है डायरेक्ट आया और वहीं डायरेक्ट आगे की ओर चल गया, तो मेरा कहाँ चल जाएगा, रनिंग पे चल जाएगा ये बलद वायर, और एक मेरा कैपेसिटर पर इधर चल गया, कैपेसिटर से आउटपुट जो निकलेगा, कैपेसिटर आउटपुट मेरा कहाँ जाएगा, हमेशा आउटपुट हमेशा पंखा मोटर के स्टार्टिंग पे ही जाएगा। अब एक सप्लाई दे देते हैं, बस एक कॉमन वायर मेरा, मेन सप्लाई क्या रेगुलेटर पे देंगे। अब रेगुलेटर क्या काम है, यानी हाई मीडियम, अभी तुरंत पीछे बतलाया था, ये मेरा डिजिटल रेगुलेटर है जिसमें कैपेसिटर वगैरह लगा हुआ था, छोटा छोटा कंपोनेंट लगा हुआ था, ऐसे द्वारा कंट्रोल होता है। हाई पर चलाने का मतलब जो सप्लाई देंगे उसी सप्लाई को प्रॉपर वोल्टेज की तरफ, यानी जो सप्लाई देंगे वही सप्लाई को डायरेक्ट कर देगा, तो मेरा पंखा का जो हाई स्पीड चलेगा, जो वोल्टेज आया पूरा वोल्टेज आगे भेज दिया। उसी मीडियम में चलाएंगे तो जो 220 वोल्ट दिए हैं उसको क्या करेगा, कुछ वोल्टेज को ड्रॉप करेगा, रोकेगा,
जो 220 वोल्ट दिए कुछ वोल्टेज रोकने मतलब 10 20 30 कुछ भी वोल्टेज रोक सकता है, यानी कुछ कम करके देगा वोल्टेज को आगे। तो यानी 20 वोल्टेज कम किया था 220 वोल्ट, 220 वोल्ट दिया 200 वोल्ट आउटपुट किया, तो मैंने कहा मीडियम चलेगा। और कम करेगा तो मेरा लो चलेगा। जितना रेगुलेटर घुमाते जाएंगे रोटरी स्विच को, उतना मेरा वोल्टेज को कम करते जाएगा। एक समय ऐसा फिर से मेरा यानी एक मेरा हाई होता है, एक मेरा मीडियम, एक लो, एक मेरा ऑफ कर देगा। इस तरह से मेरा चालू हो जाएगा। इस तरह से मेरा रेगुलेटर सिस्टम काम करता है। और वीडियो अच्छा लगे तो चैनल सब्सक्राइब जरूर करिएगा।